नमस्कार, न्यूज पल्स में आप सबों का स्वागत है। मैं हूं संतोष सिंह और हम न्यूज पल्स में बात कर रहे हैं तमिलनाडु में बिहारी मजदूर पर जो हमला की खबर आई है उस संदर्भ में तमिलनाडु पुलिस ने भी अपना ऑफिशियल वर्जन डीजीपी ने जारी किया और कहा है कि इस तरह की कोई घटना नहीं घटी है। बिहार पुलिस मुख्यालय ने भी डीजीपी से वार्ता के साथ साथ जो जिन मजदूरों के बारे में जानकारी दी गई थी उनसे संपर्क करने के बाद एक प्रेस रिलीज जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि इस तरह की जो भी खबरें आई हैं वो भ्रामक खबरें हैं। वो वीडियो जो वायरल किया गया था वो वीडियो भी लोकल आपस में जो मारपीट की घटनाएं घटी हैं उसको लेकर चित्रित वीडियो बनाई गई थी। वो वीडियो है, बिहार के मजदूर के साथ मारपीट से जुड़ी हुई कोई भी वीडियो नहीं है। अब इस पर स्वाभाविक तौर पे कल तेजस्वी यादव वहाँ थे और उस दौरान ये वीडियो आज वायरल होता है और आज सुबह के बिहार के तमाम अखबारों के फ्रंट पेज पर यह खबर होती है। अब इस पर सियासत होना स्वाभाविक है। आरजेडी ने ज़बरदस्त हमला बोला है बीजेपी पर और कहा है कि बीजेपी एक साजिश के तहत इस खबर को, भ्रामक खबर को फैलाया ताकि जो लार्जर विपक्ष की एकता की जो शुरुआत तमिलनाडु के मंच पर स्टालिन के जन्मदिन के मौके पर जो हुई है उससे घबराकर बीजेपी ने ये काम किया। जिस प्रकार भाजपा द्वारा एक फेक वीडियो और अखबार में छपी एक गलत समाचार को आधार बनाकर सदन का बहुमूल्य समय बर्बाद किया गया, एक गलत संदेश देश के सामने देने का काम किया गया, उसकी मैं घोर शब्दों में निंदा करता हूं और मैं यह मांग करता हूं कि भाजपा सार्वजनिक रूप से अपने इस कुकृत्य के लिए माफी मांगे। भाजपा का चाल चरित्र और चेहरा ऐसा रहा है, जब उसे मालूम हुआ कि कल चेन्नई में वहां के तमिलनाडु के आदरणीय मुख्यमंत्री स्टालिन का जन्मदिन था और उस अवसर पर बिहार के माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी जी वहां गए और गैर भाजपा दल के कई शीर्ष नेता वहां उनके जन्मदिन के अवसर पर आयोजित सभा में भाग लिए, उसको प्रभावित करने के लिए और कहीं न कहीं उस पर घटिया राजनीति करने के लिए भाजपा द्वारा यह कुछ चाल चला गया है और यह भाजपा की साजिश रही है। I am Shailendra Babu, Director General of Police and Head of the Police Force, Tamil Nadu Police speaking. Somebody in Bihar has posted a false and mischievous video saying that the migrant workers of Bihar are attacked in Tamil Nadu. Two videos are posted in that and both are false videos. These two incidents happened earlier in time in Tirupur and in Coimbatore, and in both cases they are not clashed between the people of Tamil Nadu and the migrant workers. One is the clash between two groups of Bihari migrant workers. Another video is a clash between the local residents of Coimbatore. They are all Tamil Nadu people. When that is a fact, the facts are twisted to make it appear as if the migrant workers of Bihar are attacked in Tamil Nadu. Here, people are living very peacefully. Law and order is maintained very well and strictly in the state of Tamil Nadu. All the people are living in harmony. Those people who are spreading false rumors